हेलो गाइस, वेलकम टू फिनोमिनल। और गाइस, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं साइंटिफिक नेम ऑफ एनिमल्स के बारे में, बिगेस्ट डैम ऑफ द बर्ड, जो इम्पोर्टेंट रहेगा आने वाले एग्जाम्स के लिए, जैसे सीजीएल हो गया और अदर एग्जाम्स आ रहे हैं जैसे सीपीओ का, रेलवे का एग्जाम। तो इनमें एक क्वेश्चन बन जाता है कि कोबरा का साइंटिफिक नेम क्या होगा, कैट का साइंटिफिक नेम क्या है। सच टाइप से क्वेश्चन बन जाते हैं और बिगेस्ट डैम पूछ लेता है, जैसे करीबा डैम कहाँ है। तो इस तरह से क्वेश्चन बन जाते हैं, तो मैं डिस्कस किया हूँ। तो गाइस देखते हैं, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो पहले हम देखेंगे मतलब जो एनिमल्स के साइंटिफिक के नेम, और उसके बाद देखेंगे टॉप 10 रिवर्स डैम जो पूछे जा सकते हैं एग्जाम में। तो देखते हैं जो एनिमल का जो साइंटिफिक नेम है वो क्या है। तो पहला जो नेम एनिमल नेम है वो कैट का है। तो कैट का जो साइंटिफिक नेम है वो क्या है गाइस? फेलिस कैटिस बोलते हैं इसे, फेलिस कैटिस। तो आप इसको ध्यान रखेंगे। तो एक चीज़ को और के ध्यान रखना है आपको, जिसे वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन में पूछ लिया जाता है, हु इज लाइक कैट, तो उसको फेलाइन बोलते हैं। तो इसको भी ध्यान रखना है। तो और जो अगर मैं और इसमें कुछ मैं जो स्टार लगाऊंगा वो बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे, वो पूछे भी जा चुके हैं एग्जाम्स में। तो अब इसको ध्यान रखिए। जैसे सेकंड है हमारा कोबरा, ये बहुत बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, तो आप इसको जरूर ध्यान रखना है मतलब। तो कोबरा का जो साइंटिफिक नेम है वो क्या है? एलापीडी नागा, एलापीडी नागा। एंड थर्ड देखते हैं, कैमल का जो नाम है वो कैमलस कैमेलिडी है, कैमलस कैमेलिडी। और फोर्थ, चीता, चीता को बोलते हैं एसाइनोनिक्स जुवाटस, एसाइनोनिक्स जुवाटस। एंड चिंपैंजी फिफ्थ, तो इसको बोलते हैं गाइस पैन ट्रोग्लोडीटस, पैन ट्रोग्लोडीटस। इसको आपको ध्यान रखना है। क्रोकोडाइल, तो क्रोकोडाइल का जो साइंटिफिक नेम है वो क्रोकोडेलिया नीलोटीडस है, क्रोकोडेलिया नीलोटीडस। इसको जरूर ध्यान रखना है, आ सकता है ये एग्जाम में। और ये भी इम्पोर्टेंट रहेगा, चैमेलियन, चैमेलियन का जो साइंटिफिक नेम क्या है? चैमेली ऑन्टीडेट। और ये तो पूछा ही जा चुका है, कई बार एग्जाम्स में पूछा जा चुका है कि डॉग का जो साइंटिफिक नेम क्या है? वो कैनिस फैमिलियरिस है, कैनिस फैमिलियरिस। तो ये चार हिस्से में इम्पोर्टेंट रहेंगे, तो बाकी भी आपको ध्यान रखना है, ऐसा कि नहीं भूल जाना है। तो कोबरा और क्रोकोडाइल, चैमेलियन एंड डॉग को तो जरूर ध्यान रखना है आपको। तो नेक्स्ट देखते हैं, नाइन्थ। तो डियर का जो साइंटिफिक नेम है वो आर्टियोडेक्टाइल सर्विडी है, आर्टियोडेक्टाइल सर्विडी। एंड एलिफेंट का नेम है, साइंटिफिक नेम प्रोबोसिडी एलिफर। और ये इम्पोर्टेंट रहेगा, इसे ध्यान रखना है। एलिफेंट का जो साइंटिफिक नेम क्या है वो प्रोबोसिडी एलिफर है। और फ्रॉग का भी आपको ध्यान रखना है। फ्रॉग का जो साइंटिफिक नेम है वो अनूरा रेनिडी है, अनूरा रेनिडी। और ये भी बहुत बार पूछा जा चुका है। फॉक्स का जो साइंटिफिक नेम क्या है? तो कैनिस बेल्पस है। इनको आपको ज़्यादा ध्यान रखना है, मतलब भूलना नहीं है इन्हें। फॉक्स का जो साइंटिफिक नेम है वो कैनस बेल्पस है। और जिराफ, जिराफा कैमलो पैराडेलिस, जिराफा कैमेलो पार्डेलिस, इसका साइंटिफिक नेम है जिराफ का। और जाइंट पंडा भी इम्पोर्टेंट रहेगा, पूछ लिया जा सकता है। जाइंट पेंडा को एलोरोपोडा मेलानोल्यूका, क्योंकि देख रहे हैं कि मतलब जैसे एग्जामिनर के पास तो ढेर सारे ऑप्शन है, वो इतने सारे एलिफेंट नेम, एनिमल्स के साइंटिफिक नेम है या प्लांट के साइंटिफिक नेम है, तो कोई सा भी उठा के दे सकता है, उसके पास तो ढेर सारे ऑप्शन है। तो हमें क्या होगा, जो हम सारे तो याद नहीं कर सकते, बट जो इम्पोर्टेंट हैं वो उन्हें याद रखें, जो एग्जाम में पूछे भी जा चुके हैं तो उन्हें याद रखना है। तो आपको जाइंट पंडा याद रखना है, जैसे फॉक्स रखना है, फ्रॉग रखना है, एलिफेंट, और कुछ मैं जो पहले बताया उससे भी ध्यान रखना है। और गोट का देखते हैं क्या है। गोट का साइंटिफिक नेम वो कैप्रा हायरकस है, कैप्रा हायरकस। और हिप्पोपोटेमस का जो साइंटिफिक नेम है, तो इसमें क्या है कि हिप्पोपोटेमस वैसा ही रहेगा लिखा, और एम्फीवियस जोड़ देना है लास्ट में, तो इसका जो साइंटिफिक नेम हो जाएगा हिप्पोपोटेमस का। और हॉर्स का ये इंपॉर्टेंट रहेगा, हॉर्स का पूछ लिया जा सकता है। हॉर्स, हॉर्स का साइंटिफिक नेम क्या है? इक्कस कोबेलस, इक्कस कोबेलस। एंड नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है कंगारू, ये भी इंपॉर्टेंट रहेगा, पूछ लिया जा सकता है।
तो आपको ध्यान रखना है कंगारू का जो साइंटिफिक नेम क्या है, मैक्रोपस, मैक्रोपोडिडी है, मैक्रोपोडिडी। और लाइन तो सबको मालूम भी होगा शायद, लाइन को पैंथ्रालियो बोलते हैं, साइंटिफिक नेम पैंथ्रालियो है। और लिजार्ड का सॉरिया लेसर्टी, लेसर्टिडी, सॉरिया लेसर्टिडी। एंड माउस का जो साइंटिफिक नेम है वो रोडेंटा मोरिडी है, ये इंपॉर्टेंट रहेगा, ये पूछ लिया जा सकता है। माउस का रोडेंटा मोरिडी। एंड पैंथर, ये भी आपको शायद मालूम होगा, पैंथरा पार्डस होता है ये इसका साइंटिफिक नेम। और पिग का, तो इसमें एक चीज़ और ध्यान रखना है कि हु इज लाइक पिग, तो उसको बल्पाइन बोलते हैं, आप इसको चीज़ को ध्यान रखना है। पिग, तो इसका होगा आर्टियोडैक्टिला सूडी, आर्टियोडैक्टिला शूडी, पिग का साइंटिफिक नेम। और राइनोसेरस का जो साइंटिफिक नेम है वो पेरिसोडेंटाइल रथिनोसेरोटिडी, अजीब नेम है। एंड स्कॉर्पियन का जो साइंटिफिक नेम है इसको ध्यान रखना है गाइस, इंपॉर्टेंट रहेगा ये। स्कॉर्पियन को जो एरकैनिडी स्कॉर्पियोनिडिया बोलते हैं, साइंटिफिक आर्किनीडी स्कॉर्पियोनिडा। और जो स्क्वायरल का साइंटिफिक नेम है वो रोडेंसिया स्कायरस है, रोडेंसिया स्कायरस। एंड टाइगर का साइंटिफिक नेम इक्विडी वर्शियली। तो गाइस ये थे एनिमल्स के साइंटिफिक नेम जो पूछ लिया जाता है। तो आपको ध्यान रखना है, जैसे एलिफेंट का पूछ लिया जाता है, कोबरा का वही कई बार पूछा जा चुका है, और कंगारू का भी पूछा जा चुका है, पिग का पूछा जा चुका है। तो इन चीज़ों को ध्यान रखना है जो कई बार पूछे जा चुके हैं। तो ऐसा तो नहीं हो सकता सारे याद रहें, क्योंकि जीएस बहुत बड़ा सागर है, तो ऐसी सारी चीज़ें याद नहीं हो सकती, बट कुछ पूछे जा चुके हैं उन्हें याद रखना है। एंड अब नेक्स्ट देखते हैं हम टॉप 10 डैम्स ऑफ द वर्ल्ड जो पूछे जा चुके हैं एग्जाम्स में, मतलब क्वेश्चन पूछा जा सकता है। और करीबा डैम तो कई बार पूछा जा चुका है। तो देखते हैं क्या है वो डैम्स। तो जो फर्स्ट है वो करीबा डैम्स है, और ये गाइस पूछा जा सकता है कि मतलब किस लेक पे बना है या कहाँ बना है, किसके ऊपर बना है, रिवर के ऊपर बना है, ऑप्शन दे रखा होगा करीबा, अंगोरा, इस तरह से। तो ये जो करीबा डैम है ये करीबा लेक के ऊपर बना है, और जो करीबा लेक है वो किस कंट्री में लाई करती है, वो सिचुएटेड है वो जिम्बाब्वे में। तो ये भी ध्यान रखना है कि करीबा डैम किस कंट्री में है, और किस लेक के ऊपर बना है, या किस रिवर के ऊपर बना है, या किसके ऊपर बना है, तो हमें ये भी ध्यान रखना है। तो करीबा डैम करीबा लेक के ऊपर बना है, और कहाँ है, जिम्बाब्वे में। एंड सेकंड ब्राट्स डैम, ये है अंगोरा रिवर पे बना हुआ है, और साइबेरिया जो कि रशिया में है, साइबेरिया जो कि रशिया में है। और तीसरा है ओकाशाम्बो डैम जो बोल्टा रिवर पे बना है, और घना कंट्री में है, घना। एंड फोर्थ देखते हैं डैनियल जॉनसन डैम, डैनियल जॉनसन डैम जो मैनीकोगान रिवर पे बना है, मैनीकोगान रिवर पे बना है, और जो कनाडा में सिचुएटेड है। एंड फिफ्थ जो इम्पोर्टेंट, ये गाइस इम्पोर्टेंट रहेंगे, ये पूछे भी जा चुके हैं, गुरी डैम है, ये गुरी लेक पे बना है और वेनेजुएला में स्थित है। गुरी डैम गुरी लेक पे बना है और जो वेनेजुएला में स्थित है। एंड सिक्स देखते हैं अश्वन हाई डैम, ये भी पूछा जा चुका है, ये भी इम्पोर्टेंट है। अश्वन हाई डैम ये रिवर नाइल पे, और ये मैं बता दूं कि ये वर्ल्ड की सबसे लंबी रिवर है, वर्ल्ड की सबसे लंबी रिवर है, लॉन्गेस्ट रिवर। तो अब इसको भी ध्यान रखना है। रिवर नाइल जो वर्ल्ड की लॉन्गेस्ट रिवर है, इजिप्ट में है जो। और सेवन्थ देखते हैं, सेवन्थ हमारा जो डैम है वो WAC वेनेट डैम है, और जो पीस रिवर पे बना है, और जो कनाडा में है। एंड एर्थ क्रास्नोयार्क डैम, और जो बना है यानीसी रिवर पे, और कहाँ स्थित है ये, रशिया में। एंड ये इंपोर्टेंट रहेगा, जया डैम पूछा भी जा चुका है, जया डैम जया रिवर पे बना है और रशिया में स्थित है। और लास्ट रॉबर्ट बोरोशा डैम जो लैग्रांडे रिवर पे बना है और कनाडा में स्थित है। तो गाइस ये थे मतलब जो 10 बिगेस्ट डैम्स ऑफ द वर्ल्ड, जिसमें क्वेश्चन पूछे भी जा चुके हैं और पूछे भी जा सकते हैं, क्योंकि CGL का एग्जाम कई सारी शिफ्ट में होता है, तो कोई ना कोई शिफ्ट में आपको एक आध नया क्वेश्चन आपको जरूर देखने को मिल जाएगा। और
हो सकता है आपकी ही वाली शिफ्ट में पूछ लिया जाए, तो कुछ पता नहीं कौन सी शिफ्ट में पूछे जा सकते हैं, तो कोई भी हमें पता होना चाहिए मतलब, क्योंकि अवेयरनेस का कहीं से भी क्वेश्चन बन सकता है, जनरल अवेयरनेस का। तो ये थे कुछ और पॉइंट्स जैसे एनिमल्स, साइंटिफिक नेम्स ऑफ एनिमल्स। और नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे साइंटिफिक नेम्स ऑफ प्लांट्स के ऊपर, और इस उसके साथ भी मैं कुछ एक्स्ट्रा जोड़ूंगा, जैसे इसमें मैंने डैम्स के बारे में जोड़ा है। और तो गाइस, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ प्लीज़ इसे लाइक कीजिए और अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए, और सब्सक्राइब टू चैनल। एंड गाइस, थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।